हेलो फ्रेंड्स, देखिए हमारे पास स्प्लेंडर की जो बाइक है इसमें वाइज़र की बहुत प्रॉब्लम आती है। देखिए हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा वाइज़र पूरा हिल रहा है। हेडलाइट का जितना पार्ट है ये सारा हिल रहा है। और क्या है, बाइक चलते हुए खट-खट की आवाज़ आती है। तो आवाज़ ये बहुत ख़राब लगती है, बुरी लगती है। तो हम इसको क्या करें, ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ज़रा सा हैंडल को भी मोड़ा तो ये देखिए आवाज़ आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इसकी जो भी आवाज़ है, इसमें जो नॉइस है, इसको हम आज कैसे ख़त्म करने वाले हैं, ये पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स। और वीडियो में आप पूरा अंत तक बने रहेंगे, तभी आपको पूरा ये समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स आइए हम इसको कैसे सही करते हैं, हम आपको दिखाते हैं। इसके लिए हमको पहले ये वाइज़र को ओपन करना होगा। वाइज़र को खोलने के बाद हम इसको दिखाते हैं फ्रेंड्स आपको। फ्रेंड्स इसके लिए हमको ये अपना वाइज़र को खोलना होगा। यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा यहाँ से 2 बोल्ट लगे हुए होते हैं, इसको हमको खोलना है फ्रेंड्स ये हमारा वाइज़र बाहर आ गया है। देखिए ये हमारा वाइज़र बाहर आ गया है। अब हम क्या करेंगे, ये हमारी जो हेडलाइट है इसको हम खोल के पहले बाहर करने वाले हैं फ्रेंड्स। ये जो हेडलाइट है इसको हम खोलेंगे। इसके लिए हमको 12 नंबर की रिंच चाहिए होगी। 12 नंबर की रिंच से यहाँ पे जो बोल्ट लगा है इसको हम फ्रेंड्स ओपन करेंगे। देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेंगे। दोनों साइड का हम बोल्ट पहले निकाल करके हेडलाइट को बाहर निकालेंगे फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी हेडलाइट खुल चुकी है। अब ये हमारी हेडलाइट बाहर को आ जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी हेडलाइट बाहर आ गई है। अब इसमें कमी कहाँ है वो हम आपको बताते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा पूरा पार्ट, ये जो यहाँ पे आप देखेंगे लोहे का लगा हुआ है, जिसमें हमारा पूरा वाइज़र फिक्स होता है, मीटर का पार्ट फिक्स होता है। तो यहाँ पे देखिए, आप देखिए ये जो हमारे यहाँ पे होल बने हुए हैं, इसमें जो ये पार्ट फिट हुआ है, यहाँ पे रबड़ लगा हुआ है। कंपनी क्या करती है, जब रबड़ लगा के देती है तो कुछ दिन बाद हमारी बाइक में ये जो रबड़ होता है ये सूख जाने की वजह से यहाँ पे स्पेस हो जाता है। हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे गैप है। थोड़ा जूम करके दिखाओ, यहाँ पे देखिए, ये देखिए ये हिल रहा है। ये पार्ट जो है बिल्कुल से फिक्स रहना चाहिए। ये वाला भी हिल रहा है और दूसरा जो है हमारा, दोनों पार्ट हमारे जो हैं रबड़ यहाँ पे सूखने की वजह से। तो फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि अगर इस तरह से कोई भी नॉइस आपके वाइज़र में आती है तो सबसे पहले आपको यहाँ वाला दोनों रबड़ चेंज करना है फ्रेंड्स। ये देखिए, हम आपको फिर से दिखाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, आप ध्यान से देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे ये गैप है, क्योंकि हमारा पूरा पार्ट हेडलाइट, मीटर, ये सारा चीज़ इसी पे फिक्स होता है। तो इसको जो है फ्रेंड्स बिल्कुल से फिक्स रहना चाहिए, ये हिलना नहीं चाहिए। तो आइए इसके लिए हम क्या करेंगे, मार्केट में आपको इस तरह से दो रबड़ मिल जाएंगे। आपको 10 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा, तो आप इसको चेंज करिए। तो आइए हम पहले इसको चेंज करते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हम इसी रबड़ की बात कर रहे थे, ये मार्केट में आपको मिल जाएगा। तो ये वाला पार्ट हमको, ये जो लोहे का है, इसको हम ओपन करेंगे। कहाँ से ओपन करेंगे हम आपको बताते हैं। उसके बाद ये रबड़ हमको चेंज करना है फ्रेंड्स। चेंज करने के बाद फ्रेंड्स इसकी नॉइस हम आपको दिखाएंगे। जो खटखट की आवाज़ आती थी चलाने पे, या इस तरह से हैंडल को मोड़ने पे जो आवाज़ आती थी, वो आवाज़ हमारी यहाँ पे वाइज़र में जो आती थी वो ख़त्म हो जाएगी। तो आइए फ्रेंड्स हम इस पार्ट को खोलते हैं। फ्रेंड्स ये हमारा हेडलाइट का जो स्टे वाला पार्ट है, इसको हेडलाइट स्टे पार्ट बोलते हैं। तो इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए यहाँ पे 2 हमारे बोल्ट लगे हुए हैं। आइए हम आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे 2 बोल्ट लगे हुए हैं। इसको हमको क्या करना होगा, ओपन करेंगे हम यहाँ से। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम टी के मदद से खोलेंगे, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे टाइट रहता है और यहाँ पे टी रिंच ही लगेगी और कोई नहीं लगेगा। तो ये देखिए, ये बोल्ट हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको खोल लेंगे। देखिए ये फ्रेंड्स, हमने यहाँ से बोल्ट को निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, ये हमारा हेडलाइट का जो स्टे वाला पार्ट है, तो ये ओपन हो जाएगा। इसको हमको बाहर निकालना है। बिना बाहर निकाले हम यहाँ पे रबड़ नहीं लगा पाएंगे। तो आइए हम इसको बाहर निकालते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, ये मीटर वाला पोर्शन हम, देखिए फ्रेंड्स, हमने ऊपर की ओर इसको प्रेस किया और ये हमारा बाहर आ गया। आइए हम आपको इधर से दिखाते हैं फ्रेंड्स, आगे की तरफ से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमको रबड़ बदलने के लिए हमने इसको खोला था,
तो ये हमारा ऊपर आ गया है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इस रबड़ को चेंज करके और फिर हम यहाँ पे ये दो जो होल हमारे बने हुए हैं, यहाँ पे हम इसको हेडलाइट स्टे वाला पार्ट जो है हम इसमें लगा देंगे फ्रेंड्स। तो आइए हम रबड़ को चेंज करते हैं। हम क्या करेंगे, पेचकस की मदद से यहाँ पे इसको हम आराम से रबड़ को निकाल लेंगे। देखिए ये हमारा रबड़ बाहर की ओर आ गया फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, ये रबड़ जो है हमारा सूख जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे गैप बन जाता है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ का क्या करेंगे, ये देखिए पुराना वाला रबड़ हम निकाल लिए हैं, नया वाला रबड़ हमारा ये है। आप देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से देखेंगे तो आपको अंतर समझ में आएगा इसकी और इसकी मोटाई में। तो ये पतला हो चुका है, अभी इसकी मोटाई ज़्यादा है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पे लगाएंगे तो ये जो हमारा होल है तो इसमें हमारा ये जाके फिक्स हो जाएगा। ये फ्रेंड्स, ये जो हमारा पुराना वाला रबड़ है इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से निकालेंगे। देखिए ये पुराना रबड़ हमारा निकल गया, ये हमारा नया वाला है। इसकी मोटाई हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पतला हो गया है सूख करके, और ये इसकी देखिए मोटाई ज़्यादा है। तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे हमने पुराना वाला निकाला था इसको हम यहाँ पे नया वाला लगा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा लग गया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा इसमें होल है इसमें हम लगाएंगे तो ये हमारा जाके अच्छे से फिक्स हो जाएगा, और जो नॉइस आती थी वो नॉइस नहीं आएगी। पूरा हमारा बाइक जब हमारी चलती है तो हेडलाइट जो हमारा पूरा जो हिलता था, वाइजर हिलती थी, जो इसमें नॉइस आती थी, वो सारी प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। तो दूसरे साइड का भी आइए हम इसको चेंज करते हैं फ्रेंड्स। दूसरे साइड का भी हम निकाल लेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, नया वाला चेंज करेंगे। देखिए ये पुराना वाला हमारा निकल गया है। अब हम क्या करेंगे, ये नया वाला यहाँ पे फिक्स कर देंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो थोड़ी डस्ट इसके अंदर होगी फ्रेंड्स, आपको इसको क्लीन कर लेना है। यहाँ पे मिट्टी जो लगी है इसको आपको निकाल लेना है फ्रेंड्स। देखिए दूसरा वाला हम यहाँ पे नया वाला फिक्स कर देंगे। ध्यान रखना है आपको अच्छे से अंदर तक बैठा देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा नया वाला भी लग गया है। अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने इसको ये हेडलाइट स्टेज जैसे हमने खोला था वैसे हमको यहाँ पे फिक्स करके इसको बांधना है फ्रेंड्स। आइए हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा होल था इसमें ये देखिए रबड़ अच्छे से बैठ जाएगा। देखिए हम आपको दिखाते हैं। ऊपर से मीटर की साइड में आपको सेटिंग कर लेना है फ्रेंड्स, तभी ये नीचे की ओर बैठेगा। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा यहाँ पे ये हेडलाइट स्टे जो हमने आपको बताया था, देखिए ये अच्छे से बैठ चुका है फ्रेंड्स। देखिए ये हमारा प्रॉपर रूप से बैठ चुका है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। ये जो हमारा बोल्ट हमने यहाँ से ओपन किया था, इसको हमको यहाँ पे मीटर की साइड से ऊपर से आप देखेंगे तो इसको आपको यहाँ पे टाइट करना है फ्रेंड्स। देखिए दो बोल्ट हमारे ऊपर लगे होते हैं, एक यहाँ और एक यहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स, दोनों बोल्ट हमको क्या करना है, इसको अच्छे से यहाँ पे टाइट करना है टी की मदद से। हम आपको फिर से बता दें, यहाँ पे और कोई रिंच फ्रेंड्स लग नहीं पाएगी, तो आप टी का यूज करिए यहाँ पे, और इसको अच्छे से पहले यहाँ पे टाइट कर दीजिए। फुल टाइट करना है फ्रेंड्स आपको यहाँ पे, क्योंकि आप रबड़ नीचे नया लगा दिए हैं। अगर यहाँ से टाइट नहीं करेंगे तो इसकी वजह से भी आपका वाइजर में नॉइस जो है वो आएगी फ्रेंड्स। देखिए यहाँ से हमने इसको अच्छे से टाइट कर दिया है। अब आइए हम हेडलाइट को आगे से फिक्स करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारी हेडलाइट है हम यहाँ पे इसको फिक्स करेंगे। जैसे आपने बोल्ट से ओपन किया था शुरू में, हमने आपको दिखाया था, वैसे ही आपको हेडलाइट को यहाँ पे फिक्स करना है। और एक चीज़ का आप ध्यान रखिए, जो पार्ट आपने जहाँ से ओपन किया है वहाँ पे आपको फिक्स करना है, और सारे बोल्ट जो खोले हैं उसको अच्छे से टाइट कर देना है। तो आइए हम इसको फिक्स करके फ्रेंड्स आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दोनों बोल्ट हमको क्या करना है, हेडलाइट का अच्छे से टाइट कर लेना है। ये देखिए दोनों साइड से हमने टाइट करके ये हमारी हेडलाइट जो है हिल नहीं रही है, हेडलाइट हमारी फिक्स हो गई है। अब इसका हम क्या करेंगे, ऊपर का जो हमारा वाइजर है, हेडलाइट का कवर जो भी आप बोलते हो, उसको हमको यहाँ पे फिट कर लेना है। फ्रेंड्स, हमने वाइजर को अच्छे से फिक्स कर दिया है, टाइट कर दिया है। दोनों साइड में हमारे ये देखिए ये जो बोल्ट लगे होते हुए हैं, इसको हमको अच्छे से टाइट कर देना है। और टाइट करने के बाद क्या करते हैं फ्रेंड्स, देखिए हम आपको दिखाते हैं। ये जो हेडलाइट वाला पार्ट हमारा हिल रहा था, अब ये बिल्कुल फिक्स हो गया है। तो फ्रेंड्स 10 रुपये में आपका काम हो गया है। और अगर इस वीडियो को अच्छे से देख के इसको फॉलो करते हैं फ्रेंड्स आप, तो ये वाइजर की जो खटखटाने की समस्या, जो इसमें वाइब्रेशन की आवाज़ आती है, ये वाइब्रेशन की आवाज़ आपको ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फ्रेंड्स।